गुड मॉर्निंग एवरीवन। मेरा नाम काव्या पद्मज है और आज मैं आप लोग को एक कहानी सुनाने वाली जो कि मैंने लिखी है और उस कहानी का नाम है नन्ही चिड़िया। तो चलिए हम अब कहानी पढ़ते हैं। मेरे घर का दरवाजा खुला हुआ था। दरवाजा खुला नहीं रहना चाहिए क्योंकि मेरे घर में तो पेंट हो रही थी, तो दरवाजा खुला ही ना रहेगा मम्मा। ओके आप कितने बुद्धू हो। ठीक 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 सॉरी। तभी वो मेरे घर के अंदर आ गई। वो अपने से एक सुंदर सा घोंसला बनाई। फिर वो धीरे धीरे बड़ी हो गई। फिर वो अंडे दी। अंडे में से चूजे निकले। वाह। फिर चूजे मेरे साथ खेलने लग गए। अरे फिर वो थोड़ी थोड़ी शैतानी भी करने लग गए। और फिर उसने बोला, काव्या दीदी क्या तुम मुझे उड़ना सिखाओगी? अच्छा, आपसे बोला? हाँ। वेरी तो गुड। तभी उसकी मम्मा आ गई। ओह। बोले कि अरे तुम लोग यहाँ पे कर क्या रहे हो? अगर सीखना है उड़ना तो तुम मुझसे ही सीखो ना। उसके पास क्या पंख है लंबे लंबे, हम लोग के जैसे मुंह है क्या सुंदर सुंदर। अच्छा, काव्य के पास पंख नहीं है नहीं मम्मा। और सुंदर सुंदर मुंह नहीं है? सुंदर मुंह तो है पर पंख नहीं है। ओके, कोई बात नहीं, काव्य के पास हौसला तो है। हौसला तो सब आदमियों के पास है, वेरी गुड। चलिए पर एक डरपोक डॉगी के पास है। ओके, आगे बढ़िए। फिर क्या हुआ कहानी में? फिर उसकी मम्मा ने क्या चूजा उड़ना सीख पाई? उसको 4 दिन लगे। फिर वो उड़ना इतना अच्छा सीख गए कि वो माउंटेन पीक बोली कि मैं माउंटेन पीक तक चली जाऊंगी। माउंट एवरेस्ट? या मम्मा। ग्रेट। क्या हौसला था उसके पास? उसके पास हम लोग से भी ज्यादा हौसला था। वाह, इस तरह हम लोगों को भी हौसला रखना चाहिए ना। हम लोग सीख सकते हैं बहुत ऊंचाई तक जाना। चलिए आगे फिर क्या हुआ कहानी में? आगे उसके बाद उसके जो बहनें थे उसने बोला कि मैं तो स्विमिंग करूंगी। चूजा स्विमिंग करेगी? हाँ। और फिर तीसरे वाले ने बोला मैं तो हवा में आराम से उड़ के कोलकाता चली जाऊंगी। कोलकाता? अच्छा अच्छा। तो उसकी मम्मा हंसने लगे। हाँ। फिर कहानी खत्म हुई? कहानी खत्म हुई? से थैंक यू टू एवरीवन। थैंक यू। आई विश आपकी कहानी सबको बहुत पसंद आए। ओके।